हाँ सर, जोमेटो में काम करते हैं। तो नाम सुने थे इसीलिए हम थोड़ा सा रुक गए। मेरा डिलीवरी था, जाने का था, तो भीड़ लगा हुआ था, इसीलिए सोचा कि थोड़ा सा खा कर देख लेता हूँ। घूमते रहते हैं। आप घूमते रहते हैं? हाँ, सारा 12 घंटा घूमते हूँ। 12 घंटा का आप लोग का ड्यूटी होता है? ऐसे काम करने का इच्छा है, आदमी जितना तक काम कर सकता है, लेकिन 1000-1200 रुपया हम लोग काम कर लेते हैं रोज के। तब तो बहुत अच्छा बात है। 1000-1200 रुपया अगर आप 12 घंटा से ऊपर कोई दिन कम ही 5-6 घंटा। कोई बात नहीं है, अर्निंग हो रहा है ना, बात हाँ, खत्म। चाहे ठीक है। कितना भी हो, काम कर रहे हैं ना। हाँ, ओके। तो अभी आप चिकन और लिट्टी एंजॉय कीजिए। अच्छा लग रहा है ना हाँ, खाने बहुत में? अच्छा, चलिए, अच्छा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।